औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जी दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम आपकी खिदमत में एक और रेमेडी लेकर आए हैं जिससे आप भरपूर फ़ायदा भी हासिल करेंगे और आपको इससे इंशाल्लाह फ़ायदा भी होगा। दोस्तों, आज हम आपको सांस की प्रॉब्लम से छुटकारा दिलाने वाली एक ऐसी रेमेडी बताएंगे। दोस्तों, आप सबसे गुजारिश है, जिन लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नोटिफिकेशन के ज़रिए हमारी आने वाली नेक्स्ट वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके और आप इससे भरपूर फ़ायदा हासिल कर सकें। दोस्तों, अदरक में बहुत सारे फ़ायदे हैं। अदरक में विटामिन सी पाया जाता है जिससे इंसान को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। जिनके गले में ख़राश है या गले में टांसिस वगैरह बने हुए हैं, उन्हें चाहिए कि वो अदरक का कावा बनाकर पिएं। अदरक के कावे से उनके गले की ख़राश भी ख़त्म हो जाएगी और उनके सीने की जलन भी इससे दूर होती है। अदरक से हाजमा भी दुरुस्त होता है। जिन लोगों को भूख नहीं लगती उन्हें चाहिए कि वो नाश्ते में अदरक का इस्तेमाल करें। उन्हें इंशाल्लाह सारा दिन भूख ज़्यादा लगेगी और वो खाएंगे भी ज़्यादा। दोस्तों, अब हम आपको बताएंगे कि अदरक से सांस की बीमारी को कैसे दूर किया जा सकता है। दोस्तों, आपको शायद इल्म में हो कि बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि अदरक को तकिए के नीचे रख कर सोना चाहिए। दोस्तों, आज हम आपको उस चीज़ का भी फ़ायदा बताएंगे कि अदरक को तकिए के नीचे रख कर क्यों सोना चाहिए। दोस्तों, जिन लोगों को सांस की प्रॉब्लम है, उन्हें सोते हुए सांस नहीं आता या वो सांस की प्रॉब्लम की वजह से नींद से बेजार हो जाते हैं, उठकर बैठ जाते हैं और उन्हें सांस लेने में दुश्वारी होती है, उनको चाहिए कि अदरक को तकिए के नीचे रख कर सोएं। इससे अदरक की खुशबू की वजह से सारी रात उनको सांस बआसानी आएगा और वो एक खुशगवार नींद का मज़ा लेंगे। दोस्तों, अदरक को तकिए के नीचे रखकर सोने से सारी रात सांस भी ठीक आएगा और नींद भी ठीक आएगी और उन्हें सांस लेने में कोई दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ेगा। दोस्तों, हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक एंड शेयर करें ताकि आपकी वजह से दूसरे लोग भी इससे फ़ायदा हासिल कर सकें और अपनी कीमती राय हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं, इससे हमारी हौसला अफजाई होगी। दोस्तों, अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखें। नेक्स्ट रेमेडी के साथ आपके साथ फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़। शुक्रिया।